यह है वासा एथातोड़ा वासिका एकेंथेसी कुल की यह औषधि अंग्रेजी में इसे मालावार नट कहते हैं। इसे हिंदी में अड़ूसा कहते हैं सामान्य भाषा में। संस्कृत में इसका नाम एक सिंहास्य भी है। जिस देखिए इसके जो पुष्प हैं यह शेर के खुले हुए मुंह के समान है। सिंह आश सिंह के मुंह के समान। यह बहुत ही अच्छी औषधि है उनके लिए जो कि खांसी से पीड़ित है, श्वास से पीड़ित हैं या जिनके नक्सीर आती है। इसके पत्तों का काढ़ा बना करके 40 से 80 ml की मात्रा में यदि लिया जाए तो वह बहुत ही लाभदायक होता है। कहते हैं वासायाम विद्यमानायाम आसायाम जीवितश्च च रक्तपित्ती क्षयी काशी किमर्थम अवसीदति, यानी कि अड़ूसा के रहते हुए क्षय के रोगियों को, रक्तपित्त के रोगियों को, श्वास के रोगियों को और खांसी के रोगियों को डरने की आवश्यकता नहीं है। इसका सेवन करने से ये सब दूर हो जाते हैं।